अस्सलाम वालेकुम। आज से हम आगाज़ कर रहे हैं एक नई सीरीज़ का, जिसमें हर हफ्ते हम गाड़ियों से रिलेटेड किसी नए टॉपिक को एक्सप्लोर करेंगे। अगर आपके जहन में भी कोई टॉपिक हो तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे हाई ऑक्टेन और नॉर्मल फ्यूल के बीच के डिफरेंसेस के बारे में। उसके साथ साथ हम ये भी बात करेंगे कि इंजन नॉकिंग क्या होती है, और साथ साथ इंटरनल कंबशन इंजन जो होता है वो किस तरीके से काम करता है। जैसे कि इंटरनल कंबशन इंजन कुछ तरीके से काम करता है कि उसके अंदर एक पिस्टन होता है, उसके अलावा ऊपर स्पार्क प्लग होता है। जब पिस्टन एयर और फ्यूल के मिक्सचर को कंप्रेस करके स्पार्क प्लग के करीब लेके जाता है, यहाँ पे कंप्रेशन बढ़ने की वजह से स्पार्क प्लग स्पार्क करते हैं, और जिसकी वजह से वो पिस्टन को दोबारा उसकी पोजीशन पे पुश करते हैं। सो ऑन एंड सो फोर्थ, ये प्रोसेस इसी तरीके से चलता है। अगर फ्यूल की क्वालिटी लो हो तो हाफ वे थ्रू ही फ्यूल और एयर का जो मिक्सचर है वो बगैर स्पार्क प्लग के स्पार्क किए इग्नाइट हो जाता है, जिसकी वजह से आपके इंजन की एफिशिएंसी कम हो जाती है, और इसी प्रोसेस को हम लोग इंजन नॉकिंग का नाम। अब नॉकिंग की वजह से इंजन का जो आउटपुट होता है वो काफी ज्यादा लोअर हो जाता है, जिसकी वजह से आपकी फ्यूल एफिशिएंसी भी कम हो जाती है। इसके बाद हम बात करते हैं हाई ऑक्टेन और नॉर्मल फ्यूल के बीच के डिफरेंस। बेसिकली फ्यूल के अंदर दो मेन कंपोनेंट्स होते हैं, एक एन-हेप्टेन और दूसरा आइसो। आसानी के लिए आप इस तरीके से समझ लें कि जो एन-हेप्टेन होता है वो कम प्रेशर बर्दाश्त कर सकता है और जल्दी इग्नाइट हो जाता है, यानी कि हाफ वे थ्रू ही इग्नाइट हो जाता है स्पार्क प्लग तक पहुंचने से पहले ही। वेयरएस जो आइसो-ऑक्टेन होता है वो स्पार्क प्लग तक पहुंच के इग्नाइट होता है, यानी कि स्पार्क प्लग जब स्पार्क करता है उसके बाद वो इग्नाइट होता है और रिबाउंड होता है पिस्टन, जिसकी वजह से फ्यूल एफिशिएंसी इंक्रीज, यानी कि आपके फ्यूल के अंदर जितना ज्यादा आइसो-ऑक्टेन होगा उतनी ही कम आपका इंजन नॉकिंग करेगा, जिसकी वजह से इंजन की हेल्थ भी बेहतर रहेगी और आपकी फ्यूल एफिशिएंसी भी बढ़ जाएगी। बात में पहले रॉन नंबर क्या चीज होती है। रॉन नंबर बेसिकली ये डिनोट करता है कि आइसो ऑक्टेन कितने परसेंट उस फ्यूल के अंदर है। अब फॉर एग्जांपल रॉन 92 का फ्यूल है, तो ये इस बात को डिनोट करता है कि वो 92% आइसो ऑक्टेन की तरह बिहेव करेगा। नेसेसरी ये नहीं है कि फ्यूल के अंदर आइसो ऑक्टेन 92% मौजूद हो, लेकिन वो फ्यूल बिहेव इस तरीके से ही करेगा, यानी कि वो जो उसका इग्निशन होगा वो उसी तरीके से होगा जिस हिसाब से 92% आइसो ऑक्टेन का हो। अब मुझे पता है थोड़ा सा ज्यादा कंफ्यूजन हो गया होगा आप लोगों के लिए, तो हम इसको नॉर्मल पेट्रोल वर्सेस हाई ऑक्टेन की एग्जांपल से समझते हैं। नॉर्मल पेट्रोल पाकिस्तान के अंदर तकरीबन रॉन 92 का होता है, यानी कि वो इस तरह बिहेव करता है कि उसके अंदर 92% आइसो ऑक्टेन के पार्टिकल्स मौजूद हो। वेयरएस जो हमारा हाई ऑक्टेन जो होता है उसके अंदर कोई रेगुलेटेड तो नहीं है, लेकिन मोस्ट कंपनीज 98 रॉन से और 97 रॉन को का फ्यूल यूज करती हैं। अब बेसिकली होता क्या है कि अब ये नॉर्मल फ्यूल के अगर हम केस में देखें तो वो स्पार्क प्लग्स यानी कि जो टॉप का पार्ट है इससे इसके करीब पिस्टन कम जाता है, यानी इस फॉर एग्जांपल इस डिस्टेंस पे जाके इग्नाइट हो जाता है फ्यूल। वेयरएस जब हम हायर रॉन नंबर यानी कि रॉन 98 या 97 पे जाते हैं, यानी कि हाई ऑक्टेन फ्यूल को यूज करते हैं, तो ये और ज्यादा करीब जाता है, और ज्यादा करीब जाने की वजह से चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं कि जो स्पार्क प्लग की स्पार्क करने का टाइम है वो उसी टाइम पे ये इग्निशन भी इग्नाइट करेगा, जिसकी वजह से आपकी फ्यूल की एफिशिएंसी एट द एंड ऑफ द डे इंक्रीज हो जाएगी। और इसीलिए आजकल के हाई परफॉर्मेंस व्हीकल्स के साथ आपको ये चीज जरूर बताई जाती है कि आप हाई ऑक्टेन का ही इस्तेमाल करें। तो जनाब ये थी हमारी इस सीरीज की पहली वीडियो, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। अगर कोई भी टॉपिक से रिलेटेड सजेशन है तो हमें जरूर आप कमेंट बॉक्स में बताएं। इसके अलावा अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी तो अपने दोस्तों के साथ भी इसको जरूर शेयर करिएगा। अगली मुलाकात तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह के बाद।